कैसी सस्ती से गिफ्ट खाकर लेकर आए हो? तो कितनी सस्ती पैकिंग है। छी। पैकिंग मैटर नहीं करती है, उसके अंदर गिफ्ट क्या है वो मैटर करता है ना। लेकिन जब बाकी सब गिफ्ट दे रहे हो ना, तो तुम चुपके से अपना बॉक्स साइड में रख देना। लगता है तुम्हें किसी ने उल्लू बनाया। 5 लाख का